कहा, क्या नहीं कर सकती, मरे हुए को जीवित कर देती है। तो घोड़े का सिर धड़ से अलग करवाया और 20 फुट की दूरी पर रखा। ध्यानू, बोल अपनी माँ को, ये घोड़े का सिर जोड़ दे, तभी मानता हूं मैं। अब ध्यानू माँ से प्रार्थना करने लगा, माँ, ये बहुत बड़ी मेरी परीक्षा हो रही है, और माँ, यदि तूने इस घोड़े के सिर को नहीं जोड़ा तो ध्यानू अपनी गर्दन अलग कर देगा। अब ध्यानू ने अपनी तलवार को हाथ जूं ही डाला तो सबके देखते देखते घोड़े का सिर धड़ से जुड़ गया और ध्यानू का घोड़ा खड़ा हो गया। लेकिन राजा अकबर नहीं माना। राजा अकबर ने गुप्तचर पीछे छोड़े और कहा कि जाकर देखो, ये करता क्या है। जहां ज्वाला जी प्रकट हो रही थी, वहां उन्होंने पूजन किया, अर्चन किया। और अकबर ने आदेश दे दिया कि उसको खोदा जाए, देखा जाए क्या है। अब जूं ही जूं गड्ढा खोदने लगे तो ज्वाला देवी नीचे नीचे जाने लगी। उसके ऊपर एक लोहे का तवा चढ़ाया ताकि ये दम घुटने से ये ज्वाला बुझ जाए। पहले तो एक जगह ज्वाला थी, लेकिन जैसे ही उसके ऊपर तवा चढ़ाया तो वो चार जगह से तवा फटा, चार जगह से तवा फट के, लोहे का इतना मोटा तवा फट गया और चार जगह ज्वाला जगने लगी। लेकिन अकबर फिर भी नहीं माना। तो उसके बाद वो झरने का पानी इकट्ठा करके ले आए, एक नहर बना करके आए उसी ज्योति को बुझाने के लिए। तो क्या कहा अगली पंक्ति में? अकबर हंकारी माँ, तुझे अजमाने आया था। अकबर हंकारी माँ, तुझे अजमाने आया था। तेरी जोत बुझाने को पानी की नहर ले आया था। तेरी जोत बुझाने को पानी की नहर ले आया था। तेरी जोत बुझाने को पानी की नहर ले आया था। पानी बिच जोत जगे, पानी बिच जोत जगे, हो रही जय जयकार माँ, हो रही जय जयकार माँ। आज भी है होर हरदम रहेगा माँ, आज भी है होर हरदम रहेगा। मैया तेरे चरणों में, दाती तेरे चरणों में, भक्तों का प्यार है, संगतों का प्यार है। आज भी है होरी हरदम रहेगा माँ, आज भी है होर हरदम रहेगा। जय जय माँ, जय जय माँ, जय जय माँ, जय जय माँ। तेरी देख के शक्ति माँ, राजा अकबर घबराया था। तेरी देख के शक्ति माँ, राजा अकबर घबराया था। तेरी देख के शक्ति माँ, राजा अकबर घबराया था। हथ जोड़ खड़ा दरबार, चरनी शीश झुकाया था। हथ जोड़ खड़ा दरबार, चरनी शीश झुकाया था। माफियां मंगे नाल भुल्लां बशकावे माँ, भुल्लां बशकावे माँ। आज भी है होर हरदम रहेगा माँ, आज भी है होर हरदम रहेगा। महाराज अकबर आया था। जिस समय अकबर ने देखा ये पानी में भी ज्वाला जल रही है, ये तो कोई शक्ति है, मेरा राजपाट, धन, पुत्र इत्यादि नष्ट ना हो जाए, तो उसने घर जाके विचार किया और 1.25 मन सोने का छत्र लेके नंगे पांव चला। अब श्रद्धा जागी, पहले श्रद्धा नहीं थी, अब श्रद्धा जागी, लेकिन मन में अभिमान है कि देवी, भक्त तो आगे कलयुग में बहुत होंगे आगे, लेकिन मेरे जैसा भक्त कोई नहीं हो सकता जो 50 किलो सोने का छत्र चढ़ाएगा तुम्हें। अभिमान था, तो भगवान ने वो भेंट स्वीकार नहीं की, वो सोने का रहा ही नहीं। नंगे नंगे पैरी महाराजा अकबर आया था। नंगे नंगे पैरी महाराजा अकबर आया था। 1.25 मन सोने दा मां द्वारे छत्र चढ़ाया था। 1.25 मन सोने दा मां द्वारे छत्र चढ़ाया था। माफियां मंगे नाल भुल्लां बशकावे मां, भुल्लां बशकावे मां। आज भी है और हर दम रहेगा मां। आज भी है और हर दम रहेगा। आज भी है और हर दम रहेगा मां। आज भी है और हर दम रहेगा। जय जय मां, जय जय मां। जय जय मां। जय माता दी। जय जय मां। जय जय मां, जय जय मां। जय जय मां, जय जय मां। मां दयानु भगत जैसे भगत लाखों ही तारे हैं। मां दयानु भगत जैसे भगत लाखों ही तारे हैं। मां भैरो जैसे मां लाखों ही राक्षस मारे हैं। मां भैरो जैसे मां लाखों ही राक्षस मारे हैं। मां भैरो जैसे मां लाखों ही राक्षस मारे हैं। धन्य धन्य तेरी शक्ति, धन्य धन्य तेरी शक्ति। सच्चा तेरा द्वार है, हो रही जय जयकार है। आज भी है और हर दम रहेगा मां। आज एक बार हाथ उठाइए मां के लिए। हर दम रहेगा। आज भी है और हर दम रहेगा मां। आज भी है और हर दम रहेगा। मैया तेरे चरणों में, दाती तेरे चरणों में भगतों का प्यार है, संगतों का प्यार है। आज भी है और हर दम रहेगा मां। आज भी है और हर दम रहेगा। जय जय मां, जय जय मां। जय जय गाइए। जय जय मां। जय जय मां, जय जय मां। जय जय मां। हाथ उठाते हुए। मेरी मां। जय जय मां, जय जय मां। जय जय मां, जय जय मां। बोलो जय जय मां, जय जय मां। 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 जय जय मां। शेरां वाली है। पहाड़ां वाली है। अम्बे, अम्बे रानी है। शेरां वाली है। मेरी मां। जयकारा। वाली दा, जयकारा शेरां वाली दा, बोलो सांचे दरबार की जय। तो आज भी वो देवी भक्तों के कार्य सवार रही है। जो जो ज्वाला देवी के दर्शन करके आए हैं, उनका तो पूरा ध्यान उधर गया होगा। जो नहीं गए हैं, तो माता रानी आपको जल्दी जल्दी बुलाए। कहते हैं, दयानू ने 71 बार अपनी गर्दन काट के मां को भेंट की थी। 71 बार अपनी गर्दन काट के मां को भेंट की। और जब 72वीं बार वो अपनी गर्दन काटने लगा, तो मां ने आके साक्षात प्रकट होके दयानू के हाथ पकड़ लिए। कहा, दयानू, बस, बहुत हो गया, बहुत परीक्षा हुई तेरी। आज के बाद कोई भी ऐसा भक्त नहीं होगा जो अपनी गर्दन काट के मेरे सामने चढ़ा देगा। इन्ना विश्वास कुत्थै होना कि गर्दन अपनी कट्टने गी त्यार होई जा, उसी विश्वास भी नहीं होना कि मिगी बचाने लेई जां गर्दन में कट्टी बी ओड़गा ते मेरी कोई गर्दन जोड़ने लेई आई जाग देवी, और ऐसा भक्त कोई नहीं होना। और मेरा नाम पेई जाना मुंडियां आह्ली माता। अज्ज दे बाद च हुन जेह्ड़े बी मेरे भक्त होङन, ओह् इक नारियल अगर अपना शीश समझियै मी भेंट करी ओड़ङन, तो मैं उंदी मनोकामना पूरी करी लैङ। अदुआं दे बाद च मां नारियल दी भेंट लगी लैङ। तो एह् चरित्र तुस सुनांदे हे। माता सती दा। स्वयंभू मनु दे दो पुत्र न, प्रियव्रत और उत्तानपाद। प्रियव्रतोत्तानपादौ शतरूपा पतेः सुतौ, वसुदेवस्य कलजां रक्षायां जगत् स्थितौ। जेह्ड़ा उत्तानपाद हा, उत्तानपाद दा घर ध्रुव पुत्र बनी आए। उत्तानपाद दियां दो पत्नियां न। उत्तानपाद कौन है? जेह्ड़ा अपने पांव दे बल पर खड़ा है। और इक मतलब होंदा कि जेह्दे पैर खड़े होन, सिर थल्लै हो। तो मां दे गर्भ विच अस सारे उत्तानपाद हे और जन्म लैने दे बावजूद भी उत्तानपाद। और उत्तानपाद दियां दो पत्नियां, इक है सुरुचि, इक है सुनीति। सुरुचि मतलब जेह्ड़ी अपनी रुचि अनुसार चलै, ओह् सुरुचि। जेह्ड़ी सुनीति, शास्त्र दी नीति गी लेइयै चलै, धर्म गी लेइयै चलै, ओह् सुनीति। तो जेह्ड़ी शास्त्र अनुसार चलने आह्ली ऐ, ओह्दे घर ध्रुव जैसे पुत्र पैदा होंदे, जेह्ड़ा उंदा नां रोशन करदे। और जेह्ड़ी सुरुचि ऐ, मन दी रुचि अनुसार चलने आह्ले, उ'नेंगी दुख मिलदा, कष्ट मिलदा। सुरुचि दा पुत्र उत्तम और सुनीति दा पुत्र ध्रुव होया। ध्रुव ने नारद मुनि कोला द्वादश अक्षर मंत्र जपने गी मिलेआ और 6 म्हीने वन दे विच इस मंत्र गी जपियै भगवान दे परम पद गी पाई लेआ। 6 म्हीने अन्न जल त्यागियै, श्वास भी रोकियै भगवान दा भजन कीता तो भगवान गी औना पेआ, ध्रुव गी दर्शन दित्ते। ध्रुव भगवान दी गोद विच बैठी। सौतेली मां कोला जेह्ड़ी ठोकर मिली, उसी भगवान दी गोद विच बजाई। कदें-कदें ठोकर भी सुधार करी ओड़दी ऐ। ध्रुव गी भगवान मिलियै, बड़ा सारा वरदान ध्रुव गी भगवान ने दित्ता। जेह्ड़ी सौतेली मां ध्रुव गी गोदी नेईं बौह्न दिंदी ऐ ही, ओह्दा इक पुत्र हा जेह्ड़ा युद्ध दे विच मारेआ गेआ। हुन उस गद्दी दा अधिकारी ध्रुव गै बनेआ। जीवन च कदें बी ईर्ष्या नेईं करनी, धर्म दे मार्ग पर चलदे-चलदे अग्गें बधना। आखिर जीत सत्य दी होंदी ऐ, ईर्ष्या करने आह्ले गी कुछ नेईं थ्होंदा। इस कथा बिच्चा एह् इक सार मिलदा। ध्रुव ने 36,000 ब'रा राज भोगेआ इस धरती उप्पर। और इक दिन ध्रुव मौत गी जित्तियै, मौत दे सिर पर पैर रक्खियै भगवान दे लोक विच चली गे। मृत्युर्मूर्धन्यं पदं दत्त्वा आरुरोहद्भुतं गृहम्। मौत दे सिर पर पैर रक्खियै शरीर सहित ध्रुव भगवान दे लोक चली गे। इत्थै 4 घंटे बौह्ने दा लाभ गै एह् साढ़ी श्रवण भक्ति चला दी ऐ। बेशक ना थुआड़े पल्लै कथा नेईं पवै, कोई गल्ल नेईं, की भई अ'ऊं दरेआ पारा दा, अखनूर आह्ली साइड दा, ते होई सकदा मेरी भाशा तुसेंगी समझ नेईं आवा दी होऐ ना, ते पर फिर बी बैठे ते तुस ओह्दे नांऽ पिच्छें गै ना। तपस्या दी घड़ी कदें व्यर्थ नेईं जंदी, ओह्दा कुछ ना कुछ लाभ जरूर मिलदा ऐ। ध्रुव ने जेह्ड़े 6 म्हीने भगवान दी भक्ति कीती ना, ध्रुव भगवान दे लोक विच चली गे। जिस ध्रुव दा मैं नांऽ लै दा, ओह् ध्रुव अज्ज बी जीवित ऐ। ध्रुव मरेआ नेईं। परमात्मा दा नांऽ लैने आह्ले मरदे नेईं, परमात्मा दा नांऽ लैने आह्ले अमर होई जंदे न। अमां जेह्ड़े नांऽ लैने आह्ले होन, जे खाली दाल भत्त गै खाने आह्ले होन, ते फिर उ'नेंगी मरने दा डर बी लग्गना, ते असें मरी जाना ऐ। जेह्ड़े मन लाइयै कथा सुनदे न, उ'नेंगी एह् विश्वास होंदा ऐ कि मरना असें बी नेईं ऐ। अज्ज निं तुसेंगी पुच्छना, में सतमें दिन पुच्छगा, तुसें मरी जाना जां जींदे रौह्ना। सतमें दिन पुच्छगा, फिर पता लग्गना भी तुसें किन्नी मनै कन्नै कथा सुनी। जेह्ड़ा 7 रोज कथा मन लाइयै सुनी लैंदा, उसी कदें बी निं लगदा कि में मरी जाना। उसी एह् लगदा कि में अजरा अमरा और अमर होई जाना ऐ। जेकर सतमें रोज बंदे एह् निं फील होऐ कि में अजर अमरा अविनाशी आं, ते में समझी जाना कि इन्नै कथा च मन निं लाया जां एह्दे पल्लै कथा निं पेई। नेईं ते कथा मौत दे भय गी दूर करने आह्ली ऐ। और जेह्ड़ा 7 रोज मन लाई कथा सुनियै फ्ही आखै में मरी गेआ, ते एह्दा मतलब उन्नै कथा सुनी गै निं मन लाइयै। तुंदे बिच कोई बी मरने आह्ला नेईं ऐ। जे तुसें डाउट ऐ कि असें मरी जाना, 7 दिन मन लाइयै सुनो कथा, टैमै दे आइयै कथा सुनो। 12 बजे दा टाइम ऐ, केईं बारी अद्धी कथा शुरू होई गेदी होंदी, अद्धी होई गेदी होंदी, फिर पुजदे, फिर उ'नेंगी किन्नी समझ औग। चलो, कोई गल्ल बी कोई ऐसी पड़कोई जंदी, कुछ ना कुछ लाभ ते जरूर मिलदा गै। बरखा बरै ना ते ओह्दा लाभ गै लाभ ऐ। ओह् जित्थै बी बूंदां पेइयां, व्यर्थ थोड़े जंदियां। जेह्ड़ियां बूंदां कोठे पर पौनियां, कोठे दे उप्पर धूड़ तक मिटी जानी। जेह्ड़ी रोड च बारिश पौनी, ओह्दे कन्नै गोहे दे, पैट्रोल दे दाग तनोई जाने। जेह्ड़ी बरशा खेत बिच पेई, उत्थै फसल बूह्टा लग्गी जाना। जेह्ड़ी वृक्षें उप्पर पौनी, ओह्दे कन्नै वनस्पतियां, औषधियां साफ होई जानियां। मतलब, ओह्दी बरशा दी बूंद जित्थै पवा दी ऐ, ओह् कम्म गै आवा दी। इ'यां गै 7 दिन दी ज्ञान दी बरशा ऐ, जिन्नी जिन्नी पवा दी ऐ, एह्दे कन्नै कुछ ना कुछ साढ़े बी अंदर दे दाग धनोने गै धनोने, एह्दा लाभ गै लाभ ऐ। इत्थै बौह्ने दा फायदा फायदा होंदा। 6 म्हीने भगवान दा नांऽ जेह्ड़ा जपेआ, ध्रुव ने मन लाइयै, भगवान गी आना पेआ और वरदान दिया। अज्ज भगवान दे लोक विच गै ध्रुव पुज्जी गे। ध्रुव दा पुत्र उत्कल, उत्कल दा पुत्र बसर, बसर दा पुत्र अंग, अंग दा पुत्र बेन, बेन दा पुत्र जेह्ड़ा ऐ पृथु होया। बेन बड़ा नास्तिक होया। ध्रुव दा जेह्ड़ा पड़ोतरा हा, बड़ा नास्तिक होया। उन्नै लोकें गी आखेआ, कोई हवन निं करना, कोई जग निं करना, कोई सप्ताह निं होऐ, कोई कथा वार्ता निं होऐ। सारी दुनिया नास्तिक बनी गेई, काल पेई गेआ। अज्ज बी केईं लोकें दी, केइयें लोकें गी एलर्जी होंदी ऐ परमात्मा दा नांऽ सुनने बिच। शैह्र में इक बारी कथा करा दा हा कुतै, ते उत्थै कोई एडवोकेट हा, वकील हा, ते में कथा करा दा हा। पर जिसलै कथा मुक्की माकी गेई, कमेटी आह्ले घरै गी चली गे, ते मगरानियै रौला पाया उस वकीलै ने। उन्नै आखेआ, "गल्ल सुनो, एह् स्पीकर जेह्ड़े तुसें मेरे आह्ले पासै कन्न कीते दे, मूंह कीते दा, मेरे ते इन्नै कन्न खाई ओड़े, मिगी सौन निं दिंदा। इक ऐतवार मिगी छुट्टी थ्होंदी ऐ ते में सौना होंदा दिनें, ते स्पीकरें मेरे कन्न खाई ओड़े।" में मुड़े गी आखेआ, में आखेआ, "भाई, कैह्ली स्पीकर लाए दे? उप्परा बंद करी ओड़ो, जिन्नै सुनना होग आपे बेहियै इत्थै सुनी लैंदे, बड़ी ऐ बाज। जिन्नै सुनना होग ओह् चलियै आई सकदा। ते इत्थै बेहियै बड़ी ऐ बाज अंदर, तुसें कैह्ली उप्पर शैह्रा बिच स्पीकर लाए दे?" उ'नें आखेआ, "असें परमिशन लैती दी ऐ।" तो इसी वकीलै गी हर बारी ढिड्ड पीड़ पौंदी ऐ। मगरा पता चलेआ, वकीला दी इक कुड़ी कुसै शेड्यूल कास्ट दे जागतै कन्नै नट्ठी गेई, ते इक जागत हा, उन्नै बी घरा नट्ठियै ब्याह बाहर करी लेआ। दोए शेड्यूल कास्ट दे, ब्राह्मण वकील हा, ते ञ्याणे नुहाड़े ऐसा नक्क बढ़ाया कि भाई उसी स्पीकर माड़े लग्गा दे हे भगवान दे। जेह्दी कथा सनोचा दी ही ना, ते भगवान ने नेहा नक्क बढ़ाया, उट्ठने जोगा नेईं रेहा। ओह् शुक्र ऐ कुतै परमात्मा दा नांऽ कन्नै पवा दा ऐ, पर केइयें ढिड्ड पीड़ बड़ी पौंदी ऐ। ते फिर परमात्मा जेह्ड़ा ऐ ना, ओह् झंडे चढ़ाई ओड़दा ऐ। इस करियै भगवान दा नांऽ अगर सनोचा दा, शुक्र करो कि ओह्दा नांऽ कुतै सच्चा झूठा कुतै सनोचा दे है ना। केईं ओह् बी ग्रां हैन, ऐसे लोक हैन जिनेंगी पता गै निं कथा केह् होंदी ऐ, उ'नेंगी इन्ना चाऽ ऐ। में ऐसे ऐसे लोक बी दिक्खे, ऐसे ऐसे ग्रां दिक्खे, जिस ग्रां च कोई मंदर नेईं, कोई पंडत नेईं, कोई संत नेईं, और कदें कथा होई नेईं। तुस लोक ते कर्मे आह्ले ओ, जित्थै इन्नियां कथां होंदियां। हून थोह्ड़े दिन पैह्लें में खनवाल कथा करियै गेआ हा, ओह्दे कोला पैह्लें इद्धर ही, ते ठीक इक म्हीना निं पौना ते मड़ीन आई जाना में परतियै कथा करन। 27 तरीक इस्सै म्हीने दी, म्हीना कुत्थै रेहा? 5 गी इद्धरा मुक्कना ऐ, में जाना ते 27 गी परतियै आई जाना परले म्हल्लै। इस करियै जेह्ड़ी हून अज्ज कथा बिच कसर रेही जानी ऐ ना, हून अज्ज रौह्नी गै रौह्नी ऐ। की भई पैह्ले दिन ते कथा होंदी निं कुतै बी, दूए दिन कथा दा मुंढ पौंदा ऐ, ते में दूए दिन बी दौड़ च गै रेही। कल थोह्ड़ी जेही कथा होन लगी और कल बी थोह्ड़ी हलचल मती ही, मन नहीं लग्गा। हून अज्ज मन लग्गा दा, अज्ज टैम थोह्ड़ा, अज्ज मी दसम स्कंद धोड़ी कथा पजानी, इस करी में थोह्ड़ा जेहा छालां मारनियां पौनियां ते भगवान कृष्ण दे जन्म धोड़ी पुज्जना ऐ, नेईं ते 4 दिन होर बी लग्गी जान तां बी निं पुज्जी सकदा। तो जेह्ड़ी एह् बिच्चा आह्ली कथा थोह्ड़ी बहुती शार्ट होई जानी ऐ, एह् तुसेंगी 27 तरीक कोला फिर मड़ीन सनानी में। और फिर मई म्हीने दी 27 कोला अनिरुद्धाचार्य आवा दे न इत्थै लागै गै कथा करने। थुआढ़े ते इत्थै महाराज मौजां ही मौजां न, पता निं तुसें केह्ड़ियां गवां दान कीती दियां, किन्ना कोई थुआढ़ा तप ऐ जेह्ड़ी परमात्मा दी कथा तुसेंगी बारो बार सुनने गी मिलदी ऐ। बड़े भागें आह्ले ओ। साढ़े एरिये बिच बी इन्नियां कथां नेईं होंदियां। ओह् साढ़ा एरिया इ'यां बैकवर्ड, इ'यां रूढ़ीवादी लोक न, प्हाड़ी लोक न, इन्नियां कथां निं होंदियां उत्थै। दो तिन्न कथा में उत्थै कीतियां, पर इ'यां थोह्ड़े रूढ़ीवादी लोक। अज्ज करने आं सलाह। लियो। लियो, लियो। 10 मिनट। बोलिए बालकृष्ण लाल की। जाओ। इस्सै चाल्ली कन्नै प्रियव्रत दा खानदान, प्रियव्रत दा पुत्र अग्निद्र, अग्निद्र दा पुत्र नाभि, नाभि दा पुत्र ऋषभदेव, ऋषभदेव दे 100 पुत्र, और 100 पुत्र जेह्ड़े न, ओह्दे बिच्चा 99 महात्मा बनी गे। इक पुत्र ने राजपाट संभालेआ, लेकिन इक दिन विराग आइयै ओह् बी भगवान दा भजन करने गी जंगला च जंदा ऐ। ममता हिरण दे बच्चे कन्नै होने कन्नै उसी मोह होई जंदा और हिरण दी जोनी च चली जंदा। त्रिये जन्म दे विच जड़ वृत्ति बनाई उन्नै, भगवान गी पाई लेआ। तो ओह्दा नां जड़ भारत रखेआ। तिन्न प्रकार दे भारत होए न। इक जड़ भारत, इक दुष्यंत नंदन शकुंतला कुमार भारत और इक राम दा भ्रा भारत। इक कर्म जोगी ऐ, इक भक्ति जोगी ऐ, इक ज्ञान जोगी ऐ। इ'नें त्रौनें गी नमस्कार ऐ। कथा गी अग्गें बधांदे होई सुखदेव मुनि परीक्षित गी आखदे, परीक्षित, अगली जेह्ड़ी ऐ नाम दी महिमा ऐ कि भगवान जेह्ड़े न, नाम दी महिमा दा वर्णन ऐ कि ओह्दे नां दे विच किन्नी ताकत ऐ। अजामिल नां दे डाकू पुत्तर दे ब्हानै नारायण नारायण करदे, उं'दा कल्याण होई जंदा ऐ। फिर ओह्दे बाद च प्रहलाद दी कथा औंदी ऐ। ओह्दे बाद च प्रहलाद दी कथा ऐ। हिरण्यकश्यप दे पुत्र, राक्षस दे पुत्र होने दे बावजूद भी उ'नें नारायण नारायण सिमरेआ और भगवान नरसिंह अवतार लेइयै उं'दा विनाश करदे न। फिर बामन भगवान दी कथा औंदी ऐ। बामन भगवान बामन रूप लेइयै देवतें दा कार्य सिद्ध करदे न। राजे बलि गी, प्रहलाद दे पोतरे राजे बलि गी ठग्गियै त्रै कदम भूमि दा संकल्प कराइयै त्रैलोकी ओह्दे कोला छीनी लेई और देवतें गी उं'दे घर कोठे वापस लौटाए। एह्दे कोला पैह्लें गजेंद्र मोक्ष दी इक कथा ऐ। नौमें स्कंद दे बिच फिर पूरी रामचरित मानस ऐ, पूरी राम जी दी कथा ऐ। और 10वें स्कंद दे बिच भगवान आए, भगवान कृष्ण दा 10वें स्कंद दे विच अवतार होया। 10म स्कंद दे विच गै भगवान दा अवतार की ऐ? क्योंकि 10 लिखना होऐ ते इक अंक ऐ, 0 दी कोई वैल्यू नहीं होंदी जद तक ओह् 0 अंक कन्नै नहीं जुड़ै। एह् सारा संसार शून्य ऐ, 0 ऐ, और इक अंक ओह् परमात्मा ऐ। तो जीव जिसलै परमात्मा कन्नै जुड़दा, फिर ओह्दा कल्याण होंदा। सूर्यवंश दे विच भगवान राम आए और चंद्रवंश दे विच भगवान कृष्ण आए। त्रेता दे विच जिसलै बड़े-बड़े राक्षस लोक कट्ठे होई गेदे हे, बड़े-बड़े राक्षस लोक जिसलै कट्ठे होई गेदे हे, रावण जैसे, कुंभकर्ण जैसे ब्राह्मण कुल च आइयै साधु संतें पर भी अत्याचार होन लगा, तो भगवान क्षत्रिय कुल च आइयै उ'नें ब्राह्मणें दा सर्वनाश कीता, उ'नें ब्राह्मणें गी ठिकाने लगाया। भगवान ते कोई जाति बरादरी ते दिखदे नहीं, परमात्मा दा ओह् ऐ जेह्ड़ा परमात्मा दे रस्ते पर चला दा ऐ। उ'ऐ राम जी जिसलै द्वापर दे विच बड़े-बड़े राक्षस पैदा होइये, कुंभकर्ण जैसे, दंतवक्त्र जैसे बड़े-बड़े राक्षस पैदा होइये, अकासुर, बकासुर, भौमी, केशी, पूतना, तृणावर्त जैसे राक्षस जिसलै पैदा होइये, भगवान ने कृष्णावतार लेइयै उ'नेंगी ठिकाने लगाया। इक ओंकार ने तिन्न रूप बनाए, फिर उस्सै इक ओंकार ने इस सृष्टि दी व्यवस्था बनी रवै। जेह्ड़ा मतियां छालियां लगा मारन, जेह्ड़ा बुरे मार्ग दे उप्पर चलियै आतंक लगा फैलान, भगवान ने अवतार लेइयै कोई ना कोई बहाना लेइयै उस दा अंत करी ओड़ेआ। भगवान इक बारी नहीं, 24 बार इस धरती पर अवतार लेइयै औंदे। वैसे ते भगवान दे नित्य अवतार न, भगवान दे अलग-अलग अवतारें दे नां न, कोई आवेशावतार, कोई प्रवेशावतार, कोई नित्य अवतार। एह् अवतारें दे नां न। आवेशावतार होंदा कि भगवान आवेश दे बिच औन। जि'यां प्रहलाद दी बचाने लेई भगवान इन्ने आवेश बिच आए, प्रहलाद पर अत्याचार होंदा दिक्खेआ ते भगवान विष्णु फटाफट ऐसा रूप बनाई आए, अद्धे नरसिंह बनिए और अद्धे मनुष्य बनिए, नर भी बनिए, सिंह भी बनिए। लोहे दा खंबा फाड़ियै ताड़-ताड़ करदे बिच्चा, खंबे गी फोड़ियै बिच्चा प्रगट होइए और हिरण्यकश्यप गी मारियै प्रहलाद दे प्राण बचाए। अपने इक भक्त दे प्राण बचाने लेई भगवान दा आवेशावतार। फिर प्रवेशावतार, भगवान कुसै दे बिच प्रवेश करियै कुसै दा कम्म सुआरी ओड़दे, कुसै जीवै बिच प्रवेश करियै ओह् कोई मुश्किल बिच होऐ ते ओह्दे अंदर प्रवेश करियै दया भावना अंदर जगाइयै ओह्दे द्वारा अगले दा कम्म करवाई ओड़दे। दूए जीव च प्रवेश करियै उसी प्रवेशावतार। नित्य अवतार, एह् जेह्ड़े रोज अस दिक्खा दे, सब भगवान दे गै अवतार होआ दे। कुतै जन्म होआ दा, कुतै देवी दा, कुतै देवते दा, एह् सब ओह्दे नित्य अवतार न। और जेह्ड़े भगवान दे 24 अवतार न, उं'दे बिच 10 महाअवतार न। और उ'नें 10 दे बिच भगवान दे दो मुखिया अवतार न, जि'नेंगी आखदे पूर्ण अवतार। बाकी दे अवतार पूर्ण अवतार नेईं ऐ। जि'यां हिरण्यकश्यप दे भ्राऽ हिरणाक्ष ने धरती चुक्कियै पानियै च सुट्टी, तो भगवान बराह दी जोनी बिच आए, बराह अवतार लेई आए। बराह दी जोनी बिच भगवान ने प्रवेश कर लिया, पर पूर्ण अवतार रामावतार और कृष्णावतार, ये दोनों पूर्ण अवतार। तो अस कृष्ण अवतार दी चर्चा करचै कि टाइम बड़ा थोड़ा, जेह्ड़ी कसर मसर रेही ओह् फिर उद्धर पूरी करगे। 7 दिनें च कथा पूरी होंदी नी। मेन मेन जेह्ड़ी चर्चा ऐ ओह् सनांदे गै टाइम पूरा होई जंदा। तो कृष्ण भगवान दुष्टें दा विनाश करने लेई भगवान दा अवतार होया। मथुरा दे विच उग्रसेन दे घर संतान कोई नहीं ही, पुत्र कामना लेई उ'नें यज्ञ कीता। तो उग्रसेन दी पत्नी यज्ञ दे द्वारा गर्भवती होई, लेकिन गर्भवती होने दे बाद च उ'नें परहेज नहीं कीता, सैर सपाटा करने दा बड़ा शौक हा। और ओह्दे उप्पर इक दुर्मिल नां दे राक्षस दा परछामां पेआ, जेह्दे कन्नै उस बच्चे दे, जेह्ड़े बच्चे दे उप्पर असर होई गेआ, ओह् बच्चा कंस होया। शूरसेन ने इसी पकड़ियै लेता, क्योंकि कंस गी बब्बै ने जमदे गै पानियै च रोढ़ी ओड़ेआ। शूरसेन दे घर, फिर उं'दे घर होर बी ञ्याणे होए। सारे कोला निक्का वसुदेव हा। कंस ने वसुदेव कन्नै बचपन बिताए दा हा, इस करियै वसुदेव दे स्वभाव गी जानदे हे। तो कंस ने अपने चाचे दी कुड़ी दा रिश्ता वसुदेव कन्नै कीता। बरात आई, ब्याह होया, बराती दा स्वागत कीता और फिर जि'यां विदा करने गी जान लगे तो रस्ते दे बिच गै आकाशवाणी होई। उस आकाशवाणी ने आख्या, "पथि प्रज्ञानाम कंसमवाप्य शरीर भाक्, अस्य सप्तमोऽष्टमो गर्भो हन्तायाम वहस्य बुधाः।" जेह्ड़ा एह् देवकी दा अठमां पुत्र होना, एह् काल बनोग। कंस ने जिसलै इन्नी गल्ल सुनी, मृत्यु दे भय गी लेइयै कंस कंबी गेआ। ओह् भैनू गी मारने गी त्यार होया, लेकिन कंस गी वसुदेव ने आखेआ, "एह्दे कन्नै मेरा ब्याह होई गेदा ऐ, हून तुस इसी मारी नहीं सकदे, क्योंकि एह् मेरी अर्धांगिनी ऐ, इसी तुस मारी नहीं सकदे।" वसुदेव ने जिसलै इन्नी गल्ल बोली, कंस ने आखेआ, "तुसें सुनेआ ना, तुसें सुनेआ कि एह् मेरा काल, एह्दे गर्भ बिच्चा जन्म लैना ऐ, अठमें पुत्र दा मिगी डर ऐ।" वसुदेव ने आखेआ, "तू जेह्ड़ा पुत्र होग उसी मारेआं भामें छोड़ेआं, मैं नहीं किश भी आखदा, पर इसी नहीं किश आख।" वसुदेव दी गल्ल सुनियै कंस मन्नी जंदा। कंस आखदा, "तुसें मेरी जेल बिच रौह्ना पौना जद तक अठमां पुत्र नहीं होया। स्वीकार ऐ?" आखले, "स्वीकार ऐ।" तो जेल बिच रौंह्दे जेह्ड़ा पुत्र होंदा, कंस उसी गै मारी ओड़दा। छे पुत्र मारी ओड़े, सतमां पुत्र भगवान ने ओह् देवकी दा गर्भ खाली करवाई ओड़ेआ, रोहिणी दे गर्भ च स्थापना कराई। अठमें गर्भ च भगवान आए। भगवान ने चतुर्भुज रूप दस्सियै दर्शन कराए और वसुदेव गी आखेआ, "मी टोकरे च पाइयै जमुना पार लेई जाओ।" तो वसुदेव टोकरे च पाइयै जमुना पार लेआ दे। आओ खड़े होइयै दिव्य झांकी दे दर्शन करचै और अपने मनै गी ठंड पाचै। थोड़ा नच्चियै हाजरी लगानी ऐ सारें। भगवान दा स्वागत करना ऐ। जोरियै कोई फुल्ल नहीं मारै, जोरियै कोई फुल्ल नहीं मारै, बड़े प्यार कन्नै दर्शन करने न, बच्चे गी कोई कष्ट नहीं होऐ। और भगवान दा स्वागत करना ऐ ते कन्नै कन्नै नच्चना ऐ। शुभ स्वागतम कृष्णा। फुल्ल नहीं मारो। ओ फुल्ल नेईं मारो, फुल्ल नेईं मारो, फुल्ल नेईं मारो, फुल्ल नेईं मारो। फुल्ल नेईं मारो। अक्खीं गी लग्गी जंदी ऐ, बच्चा कोमल ऐ। बोले कृष्ण कन्हैया लाल की। हरि बोल। वे बाबे नंद जी दे भजन बधाया, बाबे नंद जी दे, बाबे नंद जी दे भजन बधाया, बाबे नंद जी दे। बधाई हो। बाबे नंद जी दे भजन बधाया, बाबे नंद जी दे। बोले बांके बिहारी लाल की। दिक्खो, बच्चे दा जन्म होया और बच्चे दा रोना बड़ा शुभ होंदा ऐ। तो सारे नच्च के हाजरी लगानी ऐ। ए बाबे नंद जी दे भजन बधाया, बाबे नंद जी दे, बाबे नंद जी दे भजन बधाया, बाबे नंद जी दे। ए भजन बधाया, चढ़न कढ़ाया। ओ भजन बधाया, चढ़न कढ़ाया। हाँ, भजन बधाया, चढ़न कढ़ाया। ओ भजन बधाया, चढ़न कढ़ाया। बाबे नंद जी दे भजन बधाया, बाबे नंद जी दे, बाबे नंद जी दे भजन बधाया, बाबे नंद जी दे। हरि बोल। जय जय श्री राधे। भजन बधाया, चढ़न कढ़ाया। ओ भजन बधाया, चढ़न कढ़ाया। भजन बधाया, चढ़न कढ़ाया। ओ भजन बधाया, चढ़न कढ़ाया। गोकल खबरां छाया, बाबे नंद जी दे, बाबे नंद जी दे भजन बधाया, बाबे नंद जी दे। हरि बोल। भजन बधाया, चढ़न कढ़ाया। ओ भजन बधाया, चढ़न कढ़ाया। हाँ, भजन बधाया, चढ़न कढ़ाया। बज्जन बधाइयां, चढ़न कढ़ाइयां। सारी दुनिया च खबरां छाइयां, बाबे नंद जी दे, बाबे नंद जी दे बज्जन बधाइयां। ओ बाबे नंद जी दे। जय हो। हरि बोल। जय जय श्री राधे, राधे राधे श्याम। दिक्खो, थोह्ड़ा जेहा मिगी डर लग्गा दा, पता कि'यां? एह् हिल्ला दी पूरी स्टेज। ते मिगी डर लग्गा दा कि इ'यां बधाइयां गांदे गांदे किश होर निं होई जा। हां, क्योंकि मती, फ्ही बी थोह्ड़ा इ'यां खतरा लग्गा दा मिगी। हां, थोह्ड़े खु'ल्ले खु'ल्ले होई जाओ, खूब भंगड़ा पाओ खु'ल्ले होइयै, ताकि थुआढ़े नच्चने च कोई परेशानी निं आवै। बोलिए वृंदावन बांके बिहारी लाल की जय। ओ मेरी गली बिच आ श्यामा, रातां हो जाओ चाननियां। साडी गली। ए रातां हो जाओ चाननियां, रातां हो जाओ चाननियां। तू इक बारी, तू इक बारी फेरा पा श्यामा, रातां हो जाओ चाननियां। जय जय श्री राधे। साडी गली बिच आ श्यामा, रातां हो जाओ चाननियां। साडी गली बिच आ श्यामा, रातां हो जाओ चाननियां। साडी गली बिच आ श्यामा, रातां हो जाओ चाननियां। साडी गली बिच आ श्यामा, रातां हो जाओ चाननियां। रातां हो जाओ चाननियां, रातां हो जाओ चाननियां। रातां हो जाओ चाननियां, रातां हो जाओ चाननियां। तू इक बारी, तू इक बारी, तू इक बारी फेरा पा श्यामा, रातां हो जाओ चाननियां। तू इक बारी फेरा पा श्यामा, रातां हो जाओ चाननियां। तू इक बारी फेरा पा श्यामा, रातां हो जाओ चाननियां। तू इक बारी फेरा पा श्यामा, रातां हो जाओ चाननियां। ओ रातां हो जाओ चाननियां, रातां हो जाओ चाननियां। ए रातां हो जाओ चाननियां, रातां हो जाओ चाननियां। तू इक बारी, तू इक बारी, तू इक बारी फेरा पा श्यामा, रातां हो जाओ चाननियां। ओ मेरी गली बिच आ श्यामा, रातां हो जाओ चाननियां। हरि बोल। ओ हत्थ बिच मेरे गंगा जल मटकी, गंगा गंगा जल मटकी, गंगा जल मटकी, गंगा जल मटकी, गंगा जल मटकी। हत्थ बिच मेरे गंगा जल मटकी, गंगा जल मटकी, गंगा जल मटकी। तू आके चरण धुला श्यामा, राता हो जाओ चानन। तू आके चरण धुला श्यामा, राता हो जाओ चाननिया। ओ साडी गली वल आ श्यामा, राता हो जाओ चाननिया। तू साडी बारी फेरा पा श्यामा, राता हो जाओ चाननिया। हरी हरे। ओ हत्थ विच मेरे मक्खन कटोरी, मक्खन कटोरी, मक्खन कटोरी, मक्खन कटोरी, मक्खन कटोरी। ए हत्थ विच मेरे मक्खन कटोरी, मक्खन कटोरी, मक्खन कटोरी, मक्खन कटोरी। तू आके भोग लगा श्यामा, राता हो जाओ चाननिया। तू आके भोग लगा श्यामा, राता हो जाओ चाननिया। ओ राता हो जाओ चाननिया, राता हो जाओ चाननिया। राता हो जाओ चाननिया, राता हो जाओ चाननिया। तू इक बारी, तू इक बारी, तू इक बारी फेरा पा श्यामा, राता हो जाओ चाननिया। तू इक बारी फेरा पा श्यामा, राता हो जाओ चाननिया। ए साडी गली वल आ श्यामा, राता हो जाओ चाननिया। साडी गली वल आ श्यामा, राता हो जाओ चाननिया। हाथ उठा के। हत्थ विच मेरे रेशम दी साड़ी, रेशम दी साड़ी, रेशम दी साड़ी, रेशम दी साड़ी, रेशम दी साड़ी। हत्थ विच मेरे रेशम दी साड़ी, रेशम दी साड़ी, रेशम दी साड़ी, रेशम दी साड़ी, रेशम दी साड़ी। तू राधा जी नू नाल लिया श्यामा, तू राधा जी नू नाल लिया श्यामा, राता हो जाओ चाननिया। हे राधा जी नू नाल लिया श्यामा, राता हो जाओ चाननिया। हे साडी गली वल आ श्यामा, राता हो जाओ चाननिया। हे साडी गली वल आ श्यामा, राता हो जाओ चाननिया। ओ राता हो जाओ चाननिया, राता हो जाओ चाननिया। तू इक बारी, तू इक बारी, तू इक बारी, तू इक बारी, तू इक बारी फेरा पा श्यामा, राता हो जाओ चाननिया। साडी गली वल आ श्यामा, राता हो जाओ चाननिया। हरी बोल। बोल नंद के लल्ला की। हत्थ विच तेरे मुरली सजदी, मुरली सजदी, मुरली सजदी। ओ हत्थ विच तेरे मुरली सजदी, मुरली सजदी, मुरली सजदी। मुरली सजदी, मुरली सजदी, मुरली सजदी। इक बारी, आहो इक बारी, तू इक बारी तान सुना श्यामा, दाता हो जाऊं चाननिया। इक बारी तान सुना श्यामा, दाता हो जाऊं चाननिया। तू इक बारी तान सुना श्यामा, दाता हो जाऊं चाननिया। तू इक बारी तान सुना श्यामा, दाता हो जाऊं चाननिया। साडी गली वालेआ श्यामा, दाता हो जाऊं चाननिया। साडी गली वालेआ श्यामा, दाता हो जाऊं चाननिया। जी दाता हो जाऊं चाननिया, दाता हो जाऊं चाननिया। दाता हो जाऊं चाननिया, दाता हो जाऊं चाननिया। इक बारी, तू इक बारी, तू इक बारी फेरा पा श्यामा, दाता हो जाऊं चाननिया। इक बारी फेरा पा श्यामा, दाता हो जाऊं चाननिया। साडी गली वालेआ श्यामा, दाता हो जाऊं चाननिया। साडी गली वालेआ श्यामा, दाता हो जाऊं चाननिया। हरी हरे। जय हो। तेरे इंतजार च संगतां न खड़ियां। संगतां न खड़ियां, संगतां न खड़ियां। संगतां न खड़ियां। संगतां न खड़ियां। ओ तेरे इंतजार विच संगतां न खड़ियां। संगतां न खड़ियां, संगतां न खड़ियां। संगतां न खड़ियां। संगतां न खड़ियां। तू इक बारी, तू इक बारी, तू इक बारी, तू इक बारी, तू इक बारी झलक दिखा श्यामा, दाता हो जाऊं चाननिया। तू इक बारी झलक दिखा श्यामा, दाता हो जाऊं चाननिया। ओ साडी गली वालेआ श्यामा, दाता हो जाऊं चाननिया। साडी गली वालेआ श्यामा, दाता हो जाऊं चाननिया। ओ जी दाता हो जाऊं चाननिया, दाता हो जाऊं चाननिया। इक बारी, तू इक बारी, तू इक बारी फेरा पा श्यामा, दाता हो जाऊं चाननिया। तू इक बारी फेरा पा श्यामा, दाता हो जाऊं चाननिया। जी साडी गली वालेआ श्यामा, दाता हो जाऊं चाननिया। साडी गली वालेआ श्यामा, दाता हो जाऊं चाननिया। जी दाता हो जाऊं चाननिया, जी दाता हो जाऊं चाननिया, दाता हो जाऊं चाननिया जी, दाता हो जाऊं चाननिया। तू इक बारी, तू इक बारी, तू इक बारी फेरा पा श्यामा, दाता हो जाऊं चाननिया। साडी गली वालेआ श्यामा, दाता हो जाऊं चाननिया। साडी गली वालेआ श्यामा, दाता हो जाऊं चाननिया। साडी गली वालेआ श्यामा, दाता हो जाऊं चाननिया। बोलिए बांके बिहारी लाल की, जुगल जोड़ी सरकार की। जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे श्याम। तो भगवान कृष्ण भी किन्नी मस्ती च मस्त होई गेदे हैं। मैं गोदी च बठाया, नेईं गल्ल बनी, पर टोकरे दे विच पूरी मस्ती लै दे न। तो समें बड़ा होई गेआ, हुन खड़े खड़े आरती करी लैचे। हां जी। करी चार्ज जां लानी हाजरी लेई? कोह्दा कोह्दा मन ऐ, हत्थ खड़ा करो हां, जेह्दा हाजरी लाने दा मन ऐ। हां, पर इक गल्ल ऐ, दिक्खो, जेह्ड़े नच्चा दे उं'दे चेह्रे ते दिक्खो पैह्लें, जेह्ड़े नेईं नच्चा दे उं'दे चेह्रे ओह् चाही पी पियै पीले मूसे, जेह्ड़े नच्चा दे उं'दे चेह्रे इ'यां जि'यां गुलाब होंदा, उं'दे आह्ला लेखा खिड़े दे चेह्रे, और चेह्रे उप्पर लाली बी ऐ। तो नच्चियै थोह्ड़ा पसीना कड्ढना तां कि अंदर दी बमारी बी चलै, उस सब दे कन्नै कन्नै सानू डबल फायदा होऐ। थोह्ड़ी खु'ल्ली खु'ल्ली होई जाओ, अपने अपने झुमके दा ध्यान रक्खना, चश्मे दा ध्यान रक्खना, मोबाइल दा ध्यान रक्खना, पर्स दा ध्यान रक्खना जरूर। तो नच्चियै हाजरी लगानी ऐ। बोलिए वृंदावन बांके बिहारी लाल की जय। जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे श्याम। ओ नी मैं नचना मोहन दे नाल, के अज्ज मैनू नच लैन दे। हो नच लैन दे नी मैनू नच लैन दे। दिक्खो, केइयें गी ना, केइयें गी नच्चना औंदा ऐ, पर ओह् सोचा दे इत्थै केह् नच्चना ऐ, है ना? एह् भगवान दा उत्सव ऐ, इत्थै उ'ऐ नच्ची सकदा जेह्दे पर भगवान दी किरपा होऐ। और जेह्ड़ा भगवान दे नाम बिच नेईं नच्चै ना, फिर उसी 84 लक्ख जोनी बिच ते नच्चना पौंदा। जेह्ड़ा भगवान दे नाम दी खुशी नेईं बना, भगवान कदें बी उसी फिर खुशियां नेईं दिंदा। भगवान आखदा, "रो, तू मूंह चाढ़े दा खड़ोते दे, तुगी मेरा उत्सव चंगा नेईं लगदा।" और दिक्खो, तालियां बजाइयै जेह्ड़ा नच्ची लै भगवान दे नाम बिच, फिर भगवान केह् करदे, उसी अपने लोक बिच नच्चने लेई रक्खी ओड़दे। और जेह्ड़ा ओह्दे नाम बिच इत्थै नेईं ना नच्चै, फिर उसी किन्नर दी जोनी थ्होंदी, घर घर ताड़ियां बजाइयै नच्चना पौंदा, घर घर जाइयै। इस करियै ओह्दे नाम बिच नच्ची हाजरी लाई लैनी, शर्म निं करनी। ब्याह शादी भामें नेईं नच्चो, कोई गल्ल निं, लेकिन भगवान दा उत्सव ऐ, एह् सारें दे पिता दा उत्सव बना दा ऐ। तो हर इक दा अधिकार ऐ नच्चने लेई। थोड़े खु'ल्ले खु'ल्ले होई जाए मेरियां भैनां, थोड़ी थोड़ी बड़ी जगह थोड़ी होर खु'ल्ले होई जाओ, थोड़ी थोड़ी खु'ल्ला होई जाओ। हो नच लैन दे नी मैनू नच लैन दे। ओ नी मैं नचना मोहन दे नाल, अज्ज मैनू नच लैन दे। जय श्री राधे। मैं नचना, नी मैं नचना, नी मैं नचना मोहन दे नाल, के अज्ज मैनू नच लैन दे। नी मैं नचना मोहन दे नाल, अज्ज मैनू नच लैन दे। नच लैन दे नी मैनू नच लैन दे। नच लैन दे नी मैनू नच लैन दे। नी नच लैन दे नी मैनू नच लैन दे। ओ नच लैन दे नी मैनू नच लैन दे। रीतां पा लेइयां, रीतां ला लेइयां सांवरे दे नाल, के अज्ज मैनू नच लैन दे। नी मैं नचना मोहन दे नाल, अज्ज मैनू नच लैन दे। हरी हरी। दुनिया दे नाल नी मैं नचिया बथेरा। बथेरा। दुनिया दे नाल नी मैं नच्चेआ बथेरा। दुनिया दे नाल नी मैं नच्चेआ बथेरा। दुनिया दे नाल नी मैं नच्चेआ बथेरा। फिर भी ऐसा कोई बनेआ ना मेरा। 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 अज्ज छड्डेआ, पक्का छड्डेआ, दिलों तज्जेआ सब संसार। ते अज्ज मैनू नच लैन दे, मैं नचना मोहन दे नाल, अज्ज मैनू नच लैन दे। मैं नचना मोहन दे नाल, के अज्ज मैनू नच लैन दे। राधे। पैरां दे विच घुंघरू बन के। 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 अपने श्याम दी जोगन बन के। अपने श्याम दी जोगन बन के। पैरां दे विच घुंघरू बन के, अपने श्याम दी जोगन बन के। पैरां दे विच घुंघरू बन के, अपने श्याम दी जोगन बन के। नच नच के, नच नच के, ओ नच नच के मनाउणा दिलदार, ते अज्ज मैनू नच लैन दे। नच नच के मनाउणा दिलदार, अज्ज मैनू नच लैन दे। मैं नचना मोहन दे नाल, के अज्ज मैनू नच लैन दे। नी मैं नचना मोहन दे नाल, अज्ज मैनू नच लैन दे। ओ नच लैन दे, नी मैनू नच लैन दे। ओ नच लैन दे, नी मैनू नच लैन दे। मैं नचना मोहन दे नाल, के अज्ज मैनू नच लैन दे। नी मैं नचना मोहन दे नाल, अज्ज मैनू नच लैन दे। हरी हरी। हुण मैं किसे कोलों नहीं डरना। हुण मैं किसे कोलों नहीं डरना। अज्ज मैं किसे कोलों नहीं डरना। अज्ज मैं किसे कोलों नहीं डरना। जो मन आवे सोई ओ करना। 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 ओ जग हसदा ते, जग हसदा ते हसे सौ बार, के अज्ज मैनू नच लैन दे। जग हसदा ते हसे सौ बार, अज्ज मैनू नच लैन दे। मैं नचना मोहन दे नाल, के अज्ज मैनू नच लैन दे। नी मैं नचना मोहन दे नाल, अज्ज मैनू नच लैन दे। ओ नच लैन दे, नी मैनू नच लैन दे। ओ नच लैन दे, नी मैनू नच लैन दे। हां, नच लैन दे, नी मैनू नच लैन दे। ओ नच लैन दे, नी मैनू नच लैन दे। रीतां पा लईयां, रीतां ला लईयां सांवरे दे नाल, अज्ज मैनू नच लैन दे। पा लईयां श्याम दे नाल, अज्ज मैनू नच लैन दे। मैं नचना मोहन दे नाल, अज्ज मैनू नच लैन दे। मैं नचना मोहन दे नाल, अज्ज मैनू नच लैन दे। जय श्री राधे। दिल विच बस गए श्याम मुरारी। दिल विच बस गए श्याम मुरारी। दिल विच बस गए कृष्ण मुरारी। दिल विच बस गए कृष्ण मुरारी। नचण दी ताइयों मैनू लगी बीमारी। नचण दी ताइयों मैनू लगी बीमारी। दिल विच बस गए कृष्ण मुरारी। दिल विच बस गए कृष्ण मुरारी। नचण दी ताइयों मैनू लगी बीमारी। नचण दी ताइयों मैनू लग्गी दी मारी। ओह्दी मेरी पक्की यारी। ओह्दी मेरी पक्की यारी। ओह्दी मेरी पक्की यारी। ओह्दी मेरी पक्की यारी। मेरा मुरली वाला यार। मेरा मुरली वाला यार, अज्ज मैनू नच लैन दे। मैं नचना मोहन दे नाल, अज्ज मैनू नच लैन दे। मैं नचना मोहन दे नाल, अज्ज मैनू नच लैन दे। हरि बोल। वृंदावन विच जावांगी मैं। वृंदावन विच जावांगी मैं। वृंदावन विच जावांगी मैं। वृंदावन विच जावांगी मैं। प्यार मोहन दा पावांगी मैं। प्यार मोहन दा पावांगी मैं। वृंदावन विच जावांगी मैं, प्यार मोहन दा पावांगी मैं। वृंदावन विच जावांगी मैं, प्यार मोहन दा पावांगी मैं। ओ नच नच के, नच नच के मनोना दिलदार, के अज्ज मैनू नच लैन दे। नच नच के मनोना दिलदार, के अज्ज मैनू नच लैन दे। नी मैं नचना मोहन दे नाल, के अज्ज मैनू नच लैन दे। नी मैं नचना मोहन दे नाल, ते अज्ज मैनू नच लैन दे। मैं नचना मोहन दे नाल, के अज्ज मैनू नच लैन दे। नी मैं नचना मोहन दे नाल, अज्ज मैनू नच लैन दे। ओ सांवरिया, तू आजा, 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 सांवरिया, तू आजा। सांवरिया, तू आजा, सांवरिया, तू आजा। ए सांवरिया, तू आजा, सांवरिया, तू आजा। सांवरिया, तू आजा, सांवरिया, तू आजा। आजा कन्हैया, तुझे राधा है बुलाए, मुझे क्यों तड़पाए, हर पल तेरी याद सताए, कि छम छम रोए राधा। सांवरिया, तू आजा, सांवरिया, तू आजा। जय श्री राधे। याद मेरी आई, याद मेरी आई, याद मेरी आई, हुई क्या बात? कहाँ गए वो वादे किए थे जो तेरे साथ? मन मेरा डोले, कृष्णा कृष्णा बोले। मन मेरा डोले, कृष्णा कृष्णा बोले। आती है याद मुझे तेरी मीठी बातें, तो दिन मीठी रातें तेरी याद को मन में बसाए, कि छम छम रोए राधा। सांवरिया, तू आजा, सांवरिया, तू आजा, तू आजा, सांवरिया, तू आजा। तेरे बिना रे कान्हा, तेरे बिना रे कान्हा, तेरे बिना रे कान्हा हुआ क्या? मथुरा में तूने जाके भुला दिया मेरा ख्याल। विनती सुन तू आजा, मुझको दर्श दिखा। आ जा, इनके झुंड तू आ जा, मुझको दर्श दिखा जा। ओ पुलकित तूने याद है बुलाई, मेरे कृष्ण कन्हाई, निकला है तू हरजाई, कि भूल गया तू। आ जा सांवरिया तू आ जा, सांवरिया तू आ जा, सांवरिया तू आ जा, सांवरिया तू आ जा। सांवरिया तू आ जा, आ जा, आ जा, आ जा, सांवरिया तू आ जा, सांवरिया तू आ जा, सांवरिया तू आ जा। आ जा, आ जा, आ जा, आ भी जा। बोलिए बांके बिहारी लाल की जय हो। तो लोग कर लो खुले खुले दर्शन। भगवान आपके बीच में बाल रूप में हैं, तो सभी प्रेम से दर्शन पाएं। लओ, रोइयै बी दस्सी ओड़ेआ ऐ कि बच्चे दा जन्म होआ ऐ और रोया नेईं, डाक्टर बी आखदे कि कोई परेशानी ऐ। इस करियै बच्चे दा रोना बड़ा शुभ ऐ। बोलिए बाल कृष्ण लाल की जय हो। तो खड़े खड़े भगवान दी आरती। करी लैचै आरती फिर? जां अजें है थोड़ा कोई? बोलो, बोलो, बोलो। बाद च निं आखेओ भई असें स्टाला पाना, कट्टना हा जी ऐ, गवें दी ओह् करना हा। जेह्ड़े जेह्ड़े आखा दे न, बोलो, ओह् कौन न? जेह्ड़े आखा आरती लेई, आरती लेई कौन कौन? हत्थ खड़े करो। एह् सब गै आरती लेई त्यार होई गेदे। अते कल बी इ'यै जेहा उत्सव ऐ। हून जेह्ड़े 3 दिन रेही गे ना, इस्सै चाल्ली उत्सव होना। कल गोवर्धन दी पूजा होनी, 56 प्रकार दा भोग लग्गना। परसों रुक्मणी स्वयंवर ऐ और चौथ सुदामा चरित्र दे कन्नै कथा गी विश्राम ऐ। तो ज्योति प्रज्वलित होई चुकी दी ऐ, लंगर त्यार ऐ। तो खड़े खड़े भगवान दी आरती। श्री बांके बिहारी तेरी आरती गाऊं। हे राधा वाले तेरी आरती गाऊं। श्याम सुंदर तेरी आरती गाऊं। ओ हे राधा वाले तेरी आरती गाऊं। आरती गाऊं प्यारे तुझको रिझाऊं। आरती गाऊं प्यारे तुझको रिझाऊं। हे राधा वाले तेरी आरती गाऊं। हे कुंडला वाले तेरी आरती गाऊं। मोर मुकुट प्यारे शीश पे शोभे। मोर मुकुट प्यारे शीश पे सोहे। प्यारी प्यारी बंसरी मेरो मन मोहे। प्यारी प्यारी बंसरी मेरो मन मोहे। देख छवि बलिहारी मैं जाऊं। देख छवि बलिहारी मैं जाऊं। हे बंसी वाले तेरी आरती गाऊं। हे राधा वाले तेरी आरती गाऊं। चरणों से निकली है गंगा प्यारी। चरणों से निकली है गंगा प्यारी। जिसने सारी दुनिया तारी। जिसने सारी दुनिया चरणों पे मैं शीश झुकाऊं। हे लाड वाले तेरी आरती गाऊं। बांके बिहारी तेरी आरती गाऊं। हे कुंडला वाले तेरी आरती गाऊं। श्री हरिदास के नाथ आप हो। श्री हरिदास के नाथ आप हो। सुख दुख जीवन प्यारे साथ आप हो। सुख दुख जीवन प्यारे साथ आप हो। उन्हीं चरणों पे मैं बलिहार जाऊं। उन चरणों पे मैं बलिहार जाऊं। श्री बांके बिहारी तेरी आरती गाऊं। हे कुंडला वाले तेरी आरती गाऊं। हे राधा वाले तेरी आरती गाऊं। हे राधा वाले तेरी आरती गाऊं। हे चंपा वाले तेरी आरती गाऊं। अथ जलेन शीतलीकरणं मन्त्रपुष्पाञ्जलयः। ॐ नानासुगन्धिपुष्पाणि यथा कालोद्भवानि च। पुष्पाञ्जलिर्मया दत्तो गृहाण परमेश्वर। ॐ साङ्गाभ्यां सपरिवाराभ्यां सवाहनाभ्यां सशक्तिकाभ्यां सायुधाभ्यां श्रीलक्ष्मीनारायणाभ्यां नमः। चरणकमलेषु मन्त्रपुष्पाञ्जलिं समर्पयामि। त्वमेव माता च पिता त्वमेव, त्वमेव बन्धुश्च सखा त्वमेव, त्वमेव विद्या च द्रविणं त्वमेव, त्वमेव सर्वं मम देव देव। हरे मुरारे मधुकैटभारे गोविन्द गोपाल हे वासुदेव। ज्ञानं प्रदेहि शरणं प्रदेहि विद्यां प्रदेहि। श्री भगवन् नमोऽस्तु ते। हे अच्युतं केशवं राम नारायणं कृष्णदामोदरं वासुदेवं भजे। श्रीधरं माधवं गोपिकावल्लभं जानकीनायकं श्रीरामचन्द्रं भजे। राधिकानायकं श्रीकृष्णचन्द्रं भजे। राम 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 राम। राम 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 राम। श्री राम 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 राम। राम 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 राम। श्री राम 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 राम। राम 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 राम। श्री राम राम, हाथ उठा के राम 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 राम, हे राम राम, हे राम राम, राम राम। सियापति रामचंद्र की जय, पवन सुत हनुमान की जय, उमापति महादेव की जय, बोलो भाई सब संतन की जय, बोलो भाई सब भक्तन की जय। धर्म की, हाथ उठा के, धर्म की, अधर्म का, प्राणियों में विश्व का, गौ माता की, भारत माता की, सर्व संतों की, सत्य सनातन धर्म की, आज के आनंद की, भक्तों के भगवान की, छोटे छोटे बच्चों की, बड़े सदगुरुदेव भगवान की, कृष्ण कन्हैया लाल की, भागवत महापुराण की, महाशक्ति चंपा शास्त्री जी महाराज की। नमः पार्वती पते हर हर महादेव। जय जय श्री राधे श्याम। तो सारें गी, तुसें गी, गांव वासियें गी और